आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके ओप्पो फ़ोन में टाइपिंग करने में प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे कीबोर्ड से टाइपिंग नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे कीबोर्ड आपके ओप्पो फ़ोन में काम नहीं कर रहा है, तो ये प्रॉब्लम अपने फ़ोन में ठीक कैसे करें। तो यहाँ पे इसके लिए आप बाहर आइए और अब अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे नीचे आइए। नीचे आने पर अब ये ऐप्स आएगा, ऐप्स पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर ये ऐप मैनेजमेंट आएगा, तो ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। तो अब इसे ओपन करने के बाद आपके मोबाइल के सारे ऐप यहाँ पे आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आप नीचे आइए। नीचे आने पर अब ये जी बोर्ड आएगा, तो यहाँ पे जी बोर्ड पे क्लिक करिए। जी बोर्ड पे क्लिक करने के बाद अब ये फोर्स स्टॉप आएगा, इस पर क्लिक करिए। नीचे फिर से फोर्स स्टॉप आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद इसके नीचे ये स्टोरेज यूसेज आएगा, तो स्टोरेज यूसेज पे क्लिक करिए। उसके बाद ये क्लियर कैशे आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऊपर आएगा क्लियर डेटा, तो क्लियर डेटा पे क्लिक करिए। अब ये डिलीट या फिर ओके पे क्लिक करिए। ये करने से कोई आपका डेटा या फिर कुछ आपके फ़ोन से डिलीट नहीं होता है। तो यहाँ पे ये करने के बाद बैक आइए। अब बैक आने के बाद यहाँ पे अपने फ़ोन की सेटिंग में नीचे की तरफ आएगा ये एडिशनल सेटिंग्स, तो एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर ये लैंग्वेजेस एंड इनपुट आएगा, या फिर आपके फ़ोन में कीबोर्ड एंड इनपुट आएगा, तो कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पे क्लिक करिए। उसके बाद करंट कीबोर्ड आएगा, करंट कीबोर्ड पे क्लिक करिए। अगर आपका यहाँ पे कोई और कीबोर्ड सेट है तो आपको ये जी बोर्ड मिलेगा, तो जी बोर्ड पे क्लिक करिए। जी बोर्ड को सेलेक्ट करिए। यहाँ पे अब ये जी बोर्ड सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे अपने फ़ोन को बंद करके चालू करिए, या फिर अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए और यहाँ पे अब चेक करिए आपके फ़ोन में कीबोर्ड काम कर रहा है, कीबोर्ड से अब टाइपिंग हो रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।